तो हेलो एंड हाय गाइज, आज के को न्यू खतरनाक वीडियो के साथ एंड वापस। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे गेम पे प्लगइन का न्यू अपडेट आ चुका है। और गाइज मैंने इसे अपडेट भी कर लिया है गाइज। और गाइज अपडेट आ चुका है अभी गाइज, मैं इसे अपडेट कर लेता हूँ गाइज, और आप भी अपडेट कर लेना गाइज। तो गेम स्टूडियो ने अपडेट दे दिया है। और गाइज जल्दी से अभी मैं इसे प्ले करता हूँ और गाइज अपने IBD3 में जाता हूँ। और गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो ये अपडेट के बाद कुछ ऐसा दिखेगा, और आपको चैलेंज मोड में यहाँ पर आपको अपनी सिटी, इंडियन सिटी देखने को मिल जाएगी। और गाइस आप प्लेयर मोड में आपको अपना कैरी मिनाटी कैरेक्टर के साइड में ही आपको अपना मिस्टर बीट का कैरेक्टर भी देख जाएगा। अभी गाइज मैं अपनी इंडियन सिटी को कॉपी करता हूँ, और गाइज जो मैं अपनी इंडियन बैकग्राउंड 3D के गेम में अभी आपको पेस्ट करके। और गाइज अभी मैं पेस्ट के बटन पर क्लिक करता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया, और आपको यहाँ पर प्लीज़ वेट लिखा आ रहा है। और गाइज आपको वेट करने के बाद आपके यहाँ पर फाइल लोड हो चुकी है गाइज, सेकंड चल चुकी है। अभी गाइज आपको अपने फ़ोन के जो रीस्टार्ट कर देना है गाइज, बैक वाला बटन दबा के आपको रीस्टार्ट कर देना है। और यहाँ पर चैलेंज वाले ऑप्शन पे आपको इंडियन सिटी आपको यहाँ पर दिख जाएगी, तो इसे यहाँ पर से खोल लेना है। और अभी गाइज हम आ चुके हैं अपनी इंडियन सिटी में, आप यहाँ पर देख सकते हो गाइज। तो गाइज ऐसे आप अपनी न्यू वाली सिटी को ले सकते हो गाइज, मैंने आपको बता दिया। और गाइज अभी बता देता हूँ कि आप मिस्टर बीट को कैसे ले सकते हो। तो पहले तो गाइज अपना आपको प्लेयर मोड ओपन कर लेना है, और गाइज आपको यहाँ से मिस्टर बीट का करेक्टर कॉपी कर लेना है। और गाइज अपने इंडियन बैकग्राउंड 3D में आपको जाकर पेस्ट कर देना है गाइज। और पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेना है, जैसे कि हाँ मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। और गाइज अभी आपको यहाँ पर प्लीज़ वेट देखने को मिला है गाइज, आपको गाइज थोड़ा सा वेट कर लेना है। और गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आप सेकंड चल चुकी है गाइज, आप यहाँ पर देख सकते हो। और गाइज अभी आपको अपने आरजेस टूल में PM7 लिखना है। हाँ गाइज आपको PM7 लिख लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ PM7। और गाइज आपको टिक करके अपनी गेम को जो बैक कर देना है गाइज। और गाइज आप यहाँ पर मिस्टर बीट बन जाओगे। और गाइज आप यहाँ पर देख सकते हो, आप इस तरह से मिस्टर बीट बन सकते हो गाइज। अगर आपने अपडेट नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना गाइज। आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ ऐसी, और आपके सामने ये वाली सिटी भी आ जाएगी गाइज, आप यहाँ पर देख सकते हो। और अभी गाइज मैं आपको मिस्टर बीट का फेस भी दिखा देता हूँ। अभी गाइज हम ड्रोन कैमरे को एक्टिव कर लेते हैं। और गाइज ये आप देख सकते हो कुछ ऐसा होने वाला है मिस्टर बीट का करेक्टर। इसने साइड में एक भोपो ले रखा है, और इसकी जैकेट पे बीस्ट लिख रहा है गाइज। और इसके पीछे इसके चैनल का लोगो है गाइज, जो कि बहुत औसम रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है गाइज। आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट में बता देना गाइज। और गाइज अपडेट आपको शाम के टाइम देखने को मिला था। हाँ गाइज कल शाम आपको अपडेट देखने को मिला था गाइज। अगर आप, और बाकी गाइज आपको न्यू अपडेट में ये वाली मेट्रो ट्रेन भी देखने को मिली थी। हाँ गाइज ये भी बहुत अच्छी लग रही है, बहुत प्यारी लग रही है उसके साथ। और गाइज बता दूं कि अभी रोहित गेमिंग स्टूडियो भाई ने कोई भी मेट्रो में बैठने का ऑप्शन नहीं दिया है। हाँ गाइज अभी आपको मेट्रो यहाँ पर नई खड़ी देखने को मिल सकती है। हाँ पर गाइज कोई भी अपडेट में आप कोई मेट्रो में जाने का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। हाँ गाइज जब मेट्रो ऐड हो चुकी है तो इसमें बैठने का ऑप्शन भी रोहित गेमिंग स्टूडियो भाई जल्दी ही ऐड कर देंगे। उसके साथ साथ हमें ये वाला स्टेडियम भी देखने को मिल जाएगा। हाँ गाइज जो कि बहुत अच्छा लग रहा है। और गाइज उसके साथ साथ हमें और भी यहाँ पर शॉप्स मिल सकती है गाइज, यहाँ पर आपको बहुत सारी बिल्डिंग्स देखने को मिल सकती है। उसके साथ साथ आपको ये वाला ब्रिज भी देखने को मिल जाता है गाइज, काफ़ी औसम लग रहा है, काफ़ी प्यारा लग रहा है गाइज। और सुपरमैन बन के इस सिटी का एक्सप्लोर करने में बहुत मज़ा आता है गाइज। और गाइज आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट में बता देना गाइज। अब की बार ये अपडेट बहुत अच्छा दिया है गाइज रोहित गेमिंग स्टूडियो ने भाई। इंडियन सिटी जो है अपनी गेम की प्लगइन के न्यू अपडेट में ऐड कर दी। तो गाइज मैंने आपको बता दिया आप इसे कैसे ले सकते हो सिटी को। और गाइज और अगर आपको अपडेट की और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो व्हाट्सएप चैनल को जरूर से फॉलो कर लो, मेरे व्हाट्सएप चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो बस गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। तो आई होप आपको वीडियो
अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, लव यू गाइस।